अगर आपके पास इन्फिनिक्स GT20 प्रो है, 10 प्रो है या फिर कोई और फ़ोन है, तो उसके अंदर आप अपने फ़ोन का कैमरा साउंड हो या फिर कैमरा टाइमर कैसे बंद कर सकते हैं। यानी कि जब भी आप कैमरा पे जाते हो, इस तरह से आपके फ़ोन में साउंड आता है, तो इस साउंड को कैसे बंद कर सकते हो, या फिर जब भी आप फ़ोटो क्लिक करते हो तो 5 सेकंड तक आपका टाइमर चलता है, तो उसको भी कैसे बंद कर सकते हो। सबसे पहले आपको करना क्या है, जाना है सेटिंग पे। यहाँ पे आपको दिख जाएगा शटर साउंड, इसको आपको बंद कर देना है। अब बंद करने के बाद यहाँ से आप बैक करेंगे, अब कभी भी कोई फ़ोटो क्लिक करेंगे यहाँ से आपका साउंड नहीं आता। अब रही बात, अगर आपको टाइमर बंद करना है या टाइमर बंद लगाना है, तो उसके लिए टाइमर पे जाएंगे। यहाँ से आपको जैसे ऑफ है मेरा ऑलरेडी, बाकी अगर आपका ऑन होगा तो जैसे कि मैं 5 सेकंड रख लेता हूँ। अब कोई भी फ़ोटो क्लिक करेंगे, अब 5 सेकंड तक आप कुछ भी करते रहें। अब लास्ट के 2 सेकंड के बाद आपको अपना पोजीशन लेना होता है। अब जैसे ही लोगे आपकी फ़ोटो क्लिक हो जाएगी इस तरह से। ठीक है, तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में कैमरा टाइमर को लगा भी सकते हैं। अगर आपको बंद करना है तो सिंपली उसी जगह जाना है, आपको कैमरा टाइमर को बंद कर देना है। तो अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।